दिन को केवल 2 थर पियंतु एही रस छाती गलारे जम्मा भी जमीबनी कफ। एही रेमेडी आगरे मेडिसिन मारिबो फेल। बदलुथुबा पाग पई शरीर खराब हेबा स्वाभाविक कथा। बेले बेले डाक्टर परामर्श रे मेडिसिन खाइबा पर भी थंडा कफ कमी न थाए। तेबे अधिकांश लोक थंडा काश पई घरोई उपाय उपर ध्यान दियंती जहाँ तुरंत थंडा कफरू मुक्ति दे थाए। से भली एक उपाय रही जहाँ बनैबा पई किछि तुलसी पत्र अदार रस आवश्यक रही। आउ जो सब सामग्री दरकार ताहा आपनकु रोषे घरु सहजरे मिल जिवो। यह संपूर्ण प्राकृतिक उपचार अटे। एथिरे आपनकु कौनसी साइड इफेक्ट देखिबाकू मिलिबो नाही। एक पात्र गैस रे बसांतु और सेथिरे 2 कप पानी नियंतु। एही रेमेडी को थरे बनाई 3 दिन जाए यार सेवन करि परिबे। एही पानी रे किछि अदा पकांतु, परे 4 रु 5टी तुलसी पत्र पकांतु, एहा परे गोटी लवंग, सेथिरे 2टी गोलमरिच पकांतु, जहाँ इम्यूनिटी को शक्तिशाली करबा सह थंडा काश ठीक करि थाए। शेष सामग्री होछि तेजपत्र, जहाँ आपनकु रोषे घरु सहजरे मिल जिवो। जो मानकर छाती रे कफ जमी रही से माने तेजपत्रर व्यवहार निहाती करंतु। जदि थंडा काश अछि तेबे तेजपत्रर व्यवहार न करिले भी चलिबो। एही पानी को सेते जाय फुटांतु जेबे जाय पानी 1 कप न होइछि। एबे आपण एहाकू अन्य एक पात्र को छाणी नियंतु। अल्प उषुम थिबा समय रे एही रेमेडीर सेवन करंतु। एबे एथिरे गुड़ बा महूर प्रयोग मध्य करि परिबे। महू छाती रे जमा कफ पई रामबाण सदृश होइथाय। एही पानी रे 1 चमच महू ऐड करंतु। एहाकू आपण सकाळु और संध्या रे 2 थर सेवन करंतु। प्रथम थर सेवन द्वारा एहार फायदा आपण देखिबाकू पाइबे। ब्यूरो रिपोर्ट, सिंहनाद न्यूज।